गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत है मेरे आज के नए छोटे से वीडियो क्लिप में। आज का वीडियो स्टार्ट कर रहा हूँ मैं सुबह के 9:30 बजे से। और दोस्तों सुबह की धूप और सुबह के नज़ारे बड़े खूबसूरत हैं। यहाँ पर आपको दिखाता हूँ मैं। देखिए अभी मैं बालकनी में जा रहा हूँ, बालकनी से आपको यहाँ के व्यूज दिखाता हूँ। ये यहाँ से हमारा लॉन है दोस्तों, कितना बड़ा गार्डन। और ये देख सकते हैं सामने की पहाड़ियाँ, क्या अच्छा नज़ारा है यहाँ पे। देखिए दोस्तों, बाकी दोस्तों अभी के लिए तो छोटा सा एक शॉर्ट सी है। आगे की वीडियोस को देखने के लिए चैनल पर बने रहें। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लें। यूट्यूब के माध्यम से देख रहे हैं, फेसबुक के माध्यम से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो कर लें, ताकि लाइक और कमेंट करना ना भूलें। थैंक यू।